दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि अगर हम पेट्रोल को फ्रिज में डाल दें तो क्या होगा? क्या पेट्रोल भी बर्फ़ में कन्वर्ट हो जाएगा? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, हर एक लिक्विड का अपना एक बॉइलिंग एंड फ्रीजिंग पॉइंट होता है। इसलिए जब भी हम पानी को फ्रिज में रखते हैं तो वो 0 डिग्री सेल्सियस पे आके बर्फ़ बन जाता है, जबकि पेट्रोल का फ्रीजिंग पॉइंट -60 डिग्री सेल्सियस है। और आज तक किसी ने भी इतना पावरफुल फ्रिज नहीं बनाया है, क्योंकि इतना ज़्यादा पावरफुल फ्रिज बनाना बहुत ही मुश्किल है। और जब तक इतना पावरफुल फ्रिज नहीं बनेगा, जब तक पेट्रोल को फ्रिज में डालने से कुछ नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, आपका इसके बारे में क्या कहना है, हमें कमेंट करके बताएं। एंड ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।